सही सही। अरे वो ना बब्बर और उसके दोस्त। लो ये फिर आ गए। ए बब्बर, ए खबरदार। क्या कह रहे हैं? कह रहा अच्छा बच्चू हमसे टक्कर। सोचना भी मत ऐसे तंग करने के बारे में। हैं? कह रहे हम सोचते थोड़ी हैं, सिर्फ खाते हैं। क्या चक्कर आ रहे हैं शायद। नहीं ये कह रहे हम लेके दिखाते हैं टक्कर। अच्छा तो फिर आओ मैदान में। कोको